अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं आज आप लोगों के लिए खांसी का इलाज लेकर आई हूँ, या खांसी के लिए एक ज़बरदस्ती रेमेडी लेकर आई हूँ। मेरी इस आसान सी और ज़बरदस्ती रेमेडी को इस्तेमाल करके आपकी खांसी में बहुत ज़्यादा फ़र्क होगा। उम्मीद करती हूँ कि मेरी बाकी रेमेडीज़ और टिप्स की तरह ये आसान सी रेमेडी भी आप लोगों को पसंद आएगी। चलिए देखते हैं कि आज की रेमेडी को बनाने के लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी। आज की रेमेडी को बनाने के लिए हमें चाहिए शक्कर, नंबर 2 सूखा धनिया, नंबर 3 छोटी इलायची। ये तमाम चीज़ें, ये तीनों चीज़ें लेकर आपने हम वज़न लेना है और इनको पीस कर सपोर्ट बना लेना है, और किसी जार के अंदर इसको रख लीजिए और दिन में 2 मरतबा इसको एक स्पून खा लीजिए। इससे आपकी खांसी के अंदर कमी आएगी और खांसी आपकी ठीक हो जाएगी। उम्मीद करती हूँ मेरी आसान सी टिप आप लोगों को पसंद आई होगी। मेरी इसी तरह की आसान सी रेमेडीज़ और टिप्स को हासिल करने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, मेरी वीडियोज़ को लाइक और शेयर कीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।